अरे जरा देखो ट्रक के पास क्या पड़ा है। अरे यह तो पूरी मिट्टी में सना हुआ है। चलो इसे घर ले जाकर साफ करते हैं, तब पता चलेगा क्या है। अरे वाह, ये तो एप्पल वाला प्यारा सा गुल्लक निकला, कितना सुंदर है। अच्छा हुआ मिल गया। अब खुशी के जन्मदिन का गिफ्ट तैयार हो गया। पिछले साल तो उसे कोई गिफ्ट भी नहीं मिला था। अरे बेटा, तुम फिर वीडियो बनाने में लगी हो। मैंने कितनी बार कहा है इतनी मेहनत मत किया करो। आजकल लोग बस अमीरों की चमक दमक देखना पसंद करते हैं। अरे पापा, आप टेंशन मत लो। अच्छे लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। ये लोग अपनी माँ की लंबी उम्र के लिए लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में अपने बेस्ट फ्रेंड